हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज दोस्तों हम बताने वाले हैं कि आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, या आप मूवी देखते हैं या कोई सॉन्ग सुनते हैं या किसी से बातें करते हैं, लेकिन आपके मोबाइल में जिनको भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम से आप बहुत दोस्तों परेशान हैं। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा दोस्तों, जो आपकी मोबाइल की सेटिंग है ना, इसको ओपन कर लेना इस तरीके से। जैसे मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, सिम कार्ड एंड मोबाइल डाटा। तो आपको क्या करना है, सिम कार्ड मोबाइल डाटा पे नहीं क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना ही नहीं है। तो आपको यहाँ पे पहले चेक कर लेना है। तो यहाँ पे चेक करना है हमारे में, यहाँ पे तो दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग को पहले ओपन कर लेना इस तरीके से। जैसे मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है। नीचे आ जाते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा साउंड नाम का, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देते हैं, तो पहले नंबर पर आपको ये चेक कर लेना है कि वाइब्रेशन ऑन रिंग हमारे में ऑन है या नहीं। और फिर दूसरा नंबर आपको क्या करना है, यहाँ लिखा होगा साउंड मोड, आपको क्या करना है, साउंड मोड पे क्लिक करना है इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, आपके में रिंग पे सेट होगा तो अच्छा है। यदि साइलेंट मोड पे होगा तो आपके मोबाइल में आवाज़ कुछ भी नहीं आएगी, या मूवी देखेंगे या सॉन्ग सुनेंगे या किसी से बातें करेंगे, लेकिन यहाँ पे साइलेंट मोड पे होगा तो बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी। तो आपको ध्यान करके आपको रिंग वाले इस पर सेलेक्ट कर देना है, तब आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगी। यदि इससे भी नहीं आ रही है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर देना है। तो इस तरह से दबाना है। जैसे दबाएंगे तो यहाँ पर आपके में देखेंगे रिस्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा। देख रहे हैं यहाँ पे अभी थोड़ी देर में रिस्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ देख रहे होंगे पावर ऑफ नीचे लिखा है, ऊपर लिखा है रिस्टार्ट। तो आपको क्या करना है, ऊपर की ओर इस तरह से करना है, ठीक है। ऊपर की ओर करेंगे तो ये मोबाइल रिस्टार्ट हो जाएगा। रिस्टार्ट हो जाने के बाद ये स्विच ऑफ हो जाएगा। स्विच ऑफ हो जाने के बाद फिर ये ऑन होगा। ऑन हो जाने के बाद फिर आपका मोबाइल बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसे पहले आवाज़ आती थी उसी तरह आवाज़ आने लगी। कोई या वीडियो देखें या सॉन्ग सुने या किसी से बातें करें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपने मोबाइल की साउंड को इस तरह से सही कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, ये चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।